तो हेलो जी, सभी को गुड मॉर्निंग। हर हर महादेव, नमस्ते। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है जी। तो देख लीजिए, सुबह को अभी 7:30 बज रहा है और मैं उठी हूँ। उठ के झाड़ू दी हूँ, किचन साफ कर दी हूँ और चाय देख लीजिए, इधर चाय बैठाई हूँ। लाइट नहीं है तो मैं गैस पे ही चाय बैठाई हूँ। मैं तो लाइट पे ज़्यादा बनाती हूँ। तो देखिए चाय बना रही हूँ, 2 ही जानी के लिए। 2 जानी है हम और आकाश, वो भी बोल रहा है मैं नहीं पीऊँगा। तो मैं बोली पी ले थोड़ा सा, तो मैं भी नहीं बनाऊँगी खुद के लिए, तो इसीलिए वो बोल रहा है कि ठीक है बना। तो थोड़ा सा चाय बना रही हूँ। आप लोग का चाय हुआ कि नहीं, आप लोग कमेंट करके बताइए। और ठंडी बहुत है, देखिए मैं साल बता रही हूँ। और स्वेटर लेना चाहिए, बहुत ठंडी है यहाँ पे। थोड़ा सा शक्कर डाल रही हूँ, ज़्यादा मीठा नहीं देते हम लोग। और अदरक कहाँ है? हाँ, काली मिर्च। ठंडी के समय में काली मिर्च डाल के मैं चाय तो हरी में सब काला चाय में काली मिर्च पड़ता है। देखिए जीरा है, मिर्च भी ख़त्म हो गया, थोड़ा सा बचा है। ये 2 ही जनी है, इसीलिए थोड़ा सा काली मिर्च डाल रही हूँ। पतवा डोले पतैया डोले मोर मना डोले गुरुजी, टोला पड़ोसिया पागल कहे बतानी ज्ञाना देवी ने गुरुजी। पतवा डोले पतैया डोले मोर मना डोले गुरुजी, टोला पड़ोसिया पागल कहे बतानी ज्ञाना देवी ने गुरुजी। टोला पड़ोसिया पागल कहे बतानी ज्ञाना देवी गुरुजी। सपोर्ट कीजिए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सभी भाई बहनों से हाथ जोड़कर निवेदन है, और सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बहुत ठंडी है। सरवन ऐसन बेटा दिहले है बाए गहनाए गुरुजी। सरवन जैसन बेटा दिहले है बले गहनाए गुरुजी। तानी दे दी दर्शनवाए गुरुजी, तानी दे दी दर्शनवाए गुरुजी। सरवन जैसन बेटा दिहनी वो है भले गहनावाए गुरुजी। तानी दे दी दर्शनवाए। आकाश उड़ जा बाबू, लड़का भी सो रहा है। आकाश गुड मॉर्निंग, उठो उठो, सुबह हो गया, देख लीजिए अभी सो रहा है हमारा। गुड आफ्टरनून। ये बोल रहा, उठ जा जल्दी, उठ जा। चाय हो गया, लेके आ रही हूँ। तो ठीक है, आप लोग चैनल को फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, सपोर्ट कीजिए। चाय छान दो और आइए आप लोग भी चाय पी लीजिए। कल की गाड़ी बनवा के आई है, देख लीजिए। हम लोग इसका सीट 2500 रुपया लग गया बनवाने में। इसका बैटरी लगाया, नया वायर लगाया, और हम लोग इसका सीट उतार के रखे हैं। इतना चूहा है मेरे घर में, चूहा सब वायर ही काट देते हैं। तो देख लीजिए सीट निकाल के रखा है। भाई जी, वीडियो में ख़त्म करती हूँ, आप लोग सपोर्ट ज़रूर कीजिए। सभी भाई बहनों से हाथ जोड़कर निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर लीजिए, और हिंदी में कमेंट करके बताइए आप कहाँ कहाँ से देख रहे हैं। मैं यूपी से हूँ।